दोस्तों ये बकरा 50 केजी का है। ये बर्बरी नस्ल है। और इसके सब ये देखो, ये बकरियां हैं। ये भी 30 से 40 किलो के हैं सब। और ये देखो बकरा, ये वाला, ये भी 25 केजी का है। अभी 2 महीने का बच्चा है। अभी सब जो दिख रहे हैं सब बच्चे ही हैं अभी। अभी ये सब 2 से 3 महीने बाद सब 50 केजी के हो जाएंगे। ये देखो, ये सबसे बड़ा वाला बकरा है इसी को। और ये बच्चा है 10 दिन का। अब ये देखो भाग रहा है।